अगर जिसको सूखी खांसी है वह अदरक का पेस्ट, काली मिर्च, इलायची, काली मिर्च, लौंग और ये अदरक का पेस्ट इतना महीन करके, और ये भेली से देखिए गुड़ है, ये मुंबई में ये गुड़ मिलता है, मुंबई का गुड़ है। इसको मिला करके हम पेस्ट बनाते हुए आपको खांसी हो चाहे सूखी खांसी हो दोस्तों, इसमें अदरक और काली मिर्च, अदरक काली मिर्च, इलायची, लौंग और भेली का पेस्ट बनाकर हल्दी छोड़ करके इसे पका के खा लीजिए और हमेशा के लिए ठीक हो जाएगा।